कि जब आप यहां पे आते हैं यहां पे आते हैं तो बहाली के लिए नशा छोड़ने के लिए अंधा धुंध नशा करते हैं आने से पहले इसकी कोई ज़रा वजाहत बयान करेगा कि जो बंदा खुद आया है पहले से ज्यादा नशा करके आया कि कम क्यों नहीं अंधाधुंध नशा करता है पहला मरहला छोड़ने के लिए यहां से आने से पहले नशे को छोड़ने के लिए वो क्या करता है दूध नशा करता है और आने से पहले ज्यादा नशा करता है और बहाल होना चाहता है जिसको उठा के लाए हैं उसकी बात तो दूसरी है लेकिन रिसर्च में यह बात है कि जिसको उठा के लाए हैं वो भी नशा छोड़ने की कोशिश करता है घर के अंदर चलें इसमें भी जरा कोई साथी मेरे साथ शामिल हो सकता है कि जिसको जबरदस्ती उठा के लाए हैं किसी ने वहां घर के अंदर नशा छोड़ने की कोशिश की थी जी काशि ठीक है मुझे जी नहीं, और... नहीं आपने घर के अंदर छोड़ने की कोशिश की है ईमानदारी से जी। कैसे की है आपने कैसे छोड़ने की कोशिश की है नशा छो घर के अंदर है हाँ इन्होंने छोड़ने के लिए एक दूसरे नशे का सहारा लेने की कोशिश की है यह भी प्रोग्राम में लिखा हुआ है लेकिन छोड़ नहीं पाए जो कि यह तरीका ही गलत है ऐसा हो नहीं सकता अच्छा पहला मरहला आप जब बहाली के लिए जाते हैं या यहां से आने से पहले घर के अंदर बहाल होने की कोशिश करते हैं तो आप अंधाधुंध नशा करते हैं ज़्यादा नशा करते हैं और जब आप इसमें नाकाम हो जाते हैं कंट्रोल करने की कोशिश करते हैं तो आपकी सारी नाकामियां हो जाती हैं अच्छा अगले मरहले में आप नशे को कंट्रोल करने की कोशिश करते हैं कैसे जरा देखें कि एक दिन का नागा करके करने की कोशिश करते हैं नशा बदल के करने की कोशिश करते हैं जैसे आप आ, कौन सा नशा करते थे पहले आप क्या करते थे शुरू स्टार्ट क्या है पाउडर पाउडर को छोड़ने के लिए आपने अल्कोहल का इस्तेमाल करना शुरू किया हाँ शराब का अल्कोहल और शराबे की बात है तो फिर नतीजा क्या निकला हाँ इलाज के बाद मैं आपको यहां आने से पहले की बात कर रहा हूं तश्ीर तो रखें यहां आने से पहले बंदा छोड़ने की कोशिश करता है नशा बदल बदल के नशा कंट्रोल करके कैसे कि आज मैंने सुबह पी लिया है तो मैंने कल सुबह तक पीना है अब मैंने 24 घंटे नहीं पीना कुछ लोग तो 24 घंटे निकाल लेते हैं कुछ लोग ठीक छः आठ माह के बाद फिर शुरू कर देते इसपे ऊपर जरा को बात करेंगे बंधन जी जी आपने की है कोशिश ये बात तो ठीक है लेकिन कोशिश तो करता, करता है कि नहीं हाँ, फिर उसी लिम में आ जाता है जी बिल्कुल ठीक है आपकी बात लिखा हुआ प्रोग्राम के अंदर जी देखें वो जो बंदा आप कह रहे हैं कि जिसने अठारह साल के बाद नशा छोड़ा वो दस हजार में एक मर्दे कलंदर है वो और मेरे पास भी रिपोर्ट्स मौजूद हैं कि हमारा एक अजीज़ था इसी गुलाम रिजाबाद में उसको घर के अंदर कोई झटका लगा झटका बस उस झटके ने उसकी ज़िंदगी बदल दी उसकी बेटी का रिश्ता उसके भाई के बेटे से तय होने वाला था जब भाई को उन्होंने कहा तो भाई ने कहा कि मैंने नशे के मरीज के बेटी नहीं लेनी मैंने नशे के मरीज की बेटी नहीं लेनी अपने बेटे के लिए बस ये झटका उसको लगा और उसने अपने आप को घर में बंद कर लिया और कुरान सामने रख लिया मसाला बिछा लिया और अल्लाह से के गर दुआएं मांगने लगा कि या मैं नशा छोड़ने की कोशिश कर रहा हूँ तो मुझे कामयाबी दे दो महीने घर के अंदर बंद रहा और घर वालों को उसने कहा कि चाहे मुझे मौत आ जाए मुझे कुछ भी हो जाए मैं तड़पूं मेरी जान निकल जाए आपने मुझे नशा नहीं देना और उस मर्द कलंदर ने फिर ऐसे ही किया दो ढाई माह घर के अंदर बंद रहने के बाद फिर उसने रेडी लगाना शुरू कर दी और दो तीन साल तो नशा उसने छोड़े रखा अब मेरे इल में नहीं है और एक और बंदा था वो मुझे मिला लाला ना नहीं क्या नाम था उसका इस तरह का नाम था तो उसने अपने घर के अंदर बस बेटी पैदा हुई जिस दिन और फिर जहन में अंदर ख्याल आया कि अगर इस बेटी का मैं रिश्ता करूँगा तो किसी ने मुझे कह दिया कि ये पोड्रिया की बेटी है तो मेरी बेटी के जहन के ऊपर बड़े असरात होंगे तो हो सकता है कि ये बेचारी जहनी तौर पर इतना महसूस करे कि ये सारी उम्र बेचारी ऐसे ही रहे तो उसने बेटी को देखते हुए नशे को छोड़ा ये भी मेरे पास रिपोर्ट्स मौजूद हैं लेकिन ये दस हजार में एक बंदा कर सकता आप ही कर सकते हैं लेकिन आपने घर के अंदर कोशिश है कि नहीं लेकिन नाकाम हो गए